Today my topic of anatomy is actually auscultatory area of the, ठीक है, चारों बार देख रही हो, हाँ, तो आधा प्यार तो खत्म हो गया और जो अधूरा प्यार था उसको पूरा जो है, हाँ, ठीक है, लब का जो आवाज सुन रहे हो सब, तो आधा तो यहाँ पे आवाज आएगी, हेलो, दिल की पहली आवाज जो है, हाँ, मिटर, लेकिन ट्राइकस्पिड जो है, वॉल जो था, वो जब बंद होगा जो है, तो उसकी आवाज जो है, ये जो बॉडी ऑफ स्टर्नम, तीन पार्ट होते हैं ना, मैन्युबरियम स्टर्नम है, बॉडी ऑफ स्टर्नम है और स्टर्नम है, और बॉडी ऑफ स्टर्नम के जो है दो एंड होते हैं, एक अपर एंड है, ये लोअर है, ठीक है। तो ट्राइकस्पिड वॉल्व का स्ट्रक्चरल एरिया क्या है, लोअर एंड ऑफ द बॉडी ऑफ स्टर्नम। कहाँ पे है, कहाँ पे करोगे? हाँ, तो देखो यहाँ पे कौन सी मतलब कौन सा एरिया है, यहाँ पर कौन सा स्ट्रक्चरल एरिया किसका? हाँ, ट्राइकस्पिड वाल्व का जो है, ठीक है, मतलब स्ट्रक्चर, और मिडल वाल्व का स्ट्रक्चरल एरिया, हाँ, ठीक है।